किशनगंज जिले के ठाकुरगंज प्रखंड क्षेत्र अंतर्गत भोगडावड़ा पंचायत वार्ड नंबर 9 से है। आपको बता दें कि भोगडावड़ मुखिया टोला गांव में जल जमाव से लोगों ने पंचायत के प्रतिनिधि के खिलाफ किया नाराजगी जाहिर। वहीं पूर्व वार्ड सदस्य मोहम्मद खलील ने बताया कि 100 परिवारों की आवाज आई इस रास्ता से होता है। गंदा पानी से स्थानीय ग्रामीण काफी परेशान है। वहीं मुनव्वर आलम, मुश्ताक आलम सहित अन्य ने कहा कि छोटे छोटे बच्चे इसे गंदा पानी के कारण आंगनबाड़ी केंद्र में नहीं आ रहे हैं, क्योंकि गंदा पानी के कारण आए दिन छोटे छोटे बच्चे का तबीयत बिगड़ रही है। लोगों का स्थानीय मुखिया सहित जनप्रतिनिधियों से मांग करते हुए कहा कि इस गंदा पानी का निकासी के लिए कोई रास्ता निकाले, यही हम सबकी मांग है। प्रधानमंत्री योजना से बना हुआ था और जब प्रधानमंत्री योजना से बनाने के बाद जो है तो उस टाइम ये था कि नीचे बहुत था, उस टाइम मकान नहीं था, खाली पड़ा हुआ था। आप ये मकान चारों तरफ से हो गया तो वो नीचे हो गया, जमीन धंस गया नीचे, मतलब वही है कि ज़मीन जो है तो नीचे हो गया ना, ऊपर जो है तो मकान हो गया। तो इसलिए कि अभी जो है तो पानी जाने का इतना मुश्किल है कि 3 फीट पानी 2 फीट पानी हमेशा लगा हुआ रहता है जब बारिश होता है, तो बारिश होने के बाद कारण और बच्चे सबको जाने होने में तकलीफ, लापरवाही नहीं कि हम कि उधर जो है तो 100 फीट 150 फीट किए हैं जी पश्चिम आंगनबाड़ी कंदर से जी कि 20 से नाला भी है और चारों तरफ से पेपर से भरे जी। और इधर जो है तो जब ये हुआ बनने का समय आया हम लोग का तो इलेक्शन आ गया जी। इलेक्शन आने के बाद जो है तो आगे जो है तो हम हार गए प्रजन। हारने के बाद कारण यही है कि मुखिया जी जो है तो कोई सुनवाई नहीं कर रहा है और मेंबर क्या मुखिया जी के पास सबको मुखिया जी को भी किए हैं, हम मेंबर को तो बोल कर ठोक गए और मुखिया जी को बोले हैं। और ये विधायक वो लोग कह रहा है कि हम लोग का पास क्या है कि कोई जो है तो हम लोग को विकास दिया है, विकास तो दिया ही नहीं। और ये जो है तो नहीं कि पर्चा ये इसको समिति को कहते हैं, समिति भी बोलता है कि हमारे पास उतना दिया ही नहीं है कि इसमें जो है तो नाला होना चाहिए 20 से और चारों तरफ से जो है तो फिर ये होना चाहिए पेपर हो जाए, नहीं PCC हो जाए, होना चाहिए कि पानी जैसे कि निकल जाए। हम लोग का क्या मांग है आपका? हम लोग का मांग यही है कि पानी 20 से नाला होना चाहिए और चारों तरफ से जो है तो जिससे बनेगा पेपर से बनाया जाए, नहीं PCC ढलाई किया जाए। हाँ PCC ढलाई किया जाए तो और भी अच्छा होगा, मजबूत होगा। क्या शुभ नाम है आपका? हम लोग का यही है मांग। नाम क्या आपका? हमारे नाम है मोहम्मद खलील। कि यहाँ आदमी सब कम से कम 100 घर है, आने जाने में सबको दिक्कत होता है, बच्चे सबको परेशानी होती है। सेंटर है यहाँ और जिस दिन बारिश होता है कम से कम 2.5 फीट से 3 फीट तक पानी आ जाता है। ज़मीन यहाँ सड़क धस नीचे आ गया है और यहाँ का मुखिया मेंबर समिति कोई भी नहीं इस बात का ध्यान नहीं। मुखिया जी को कराए हैं, समिति को कराए हैं, कोई नहीं सुन रहा है। क्या मांग है आपका? हमको सड़क बनाना है।